जो कीबोर्ड हम इस्तेमाल करते हैं उसमें वास्तव में कितनी गंदगी होती है आप खुद देखिए। तो आज इसकी सफाई चल रही है। देखिए मैंने की को निकाल दिया, पूरा कीबोर्ड खाली है कि यहाँ पर है। अब हम लेंगे थोड़ा सा पॉलिश और डाल लेंगे तो थोड़ी देर सूखने को लगता है। उसकी हम ध्यान रखना, इसकी हमें ड्राई सफाई करनी है। इसकी हमने इस वाले को दबा के ड्राई सफाई करनी है, इसको पानी से नहीं भिगोना है। देखिए कीबोर्ड की जो हमें अंदर की सफाई है वो एक सूखे ब्रश से करनी है और इस तरीके से करनी है। पानी का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना, नहीं तो ये कीबोर्ड खराब हो सकता है। ये ड्राई क्लीन करनी है इसकी, आप ये समझ लीजिए। दोस्तों देखा हमने की सफाई हो चुकी है, ड्राई क्लीन भी हो चुकी है और कीबोर्ड के सारे बटन भी हो गए हैं। अब आप ये देखिए जितना टाइम इसको धोने में लगा उससे ज़्यादा इसको फिट करने में लगेगा। तो